नमस्कार मित्रों, कमल किशोर बोजक चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, आज मैं एक ज्योतिष का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक्स लेकर आया हूं जो आपके लिए बहुत काम का है। मित्रों, यदि आप काले कुत्ते को सुबह शाम रोटी देते हो तो आपका रुका हुआ धन या आपका उधार दिया हुआ पैसा आपको नहीं मिल रहा है तो बहुत जल्दी मिल जाएगा। मित्रों, हमारे घर पर अचानक आने वाले संकट से भी ये काला कुत्ता हमारी रक्षा करता है और हमें हर संकट से बचाने की कोशिश करता है, क्योंकि मित्रों हमारे ऊपर जो संकट आने वाला होता है वो ये काला कुत्ता स्वयं अपने ऊपर ले लेता है और हमारे संकट को वो अपने ऊपर लेकर वो हमारे संकट को टाल देता है। हमारे ऊपर विपत्ति आने से पहले ही वो अपने ऊपर ले लेता है। मित्रों, इसके अलावा काले कुत्ते को पालने से पेट की जो रोग हैं वो या जोड़ों का जो दर्द है और अन्य प्रकार के रोग से ये काला कुत्ता हमें छुटकारा दिलाता है। मित्रों, काला कुत्ता प्रेत आत्मा से मुक्ति पाने के लिए काला कुत्ता बहुत ही मददगार होता है। ज्योतिष के अनुसार मित्रों, यदि आप रोज़ काले कुत्ते को सुबह शाम रोटी देते हो तो यदि आपके ऊपर कर्ज है तो वो भी आपका बहुत ही जल्दी उतर जाएगा और आप कर्ज मुक्त हो जाओगे। मित्रों, काले कुत्ते को यदि रोटी देते हो, काले कुत्ते को यदि पालते हो तो आपके व्यापार और कार्य क्षेत्र में सफलता और उन्नति के लिए ये आपको काला कुत्ता बहुत ही उपयोगी होगा और इसको आप कृपया सुबह शाम रोटी ज़रूर डालें। मित्रों, जिस कुत्ते के नाखूनों की संख्या 22 हो या फिर 22 से ज़्यादा हो तो ऐसे नाखून वाले कुत्ते को यदि आप रोटी आदि डालते हो तो ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिट वाला है, बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि जिस कुत्ते के नाखूनों की संख्या 22 होती है वो केतु का रूप माना जाता है। और यदि आपकी जन्म कुंडली में भी केतु कमज़ोर है या केतु अच्छी स्थिति में नहीं है तो आपको काला कुत्ता पालना बहुत ही ज़रूरी है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है। मित्रों, ये काला कुत्ता आपकी ज़िंदगी भी बदल सकता है, आपकी ज़िंदगी में और बाहर ला सकता है, लेकिन शास्त्रों के अनुसार कुत्ते को अमंगलकारी माना गया है, क्योंकि ये कुत्ता यम का दूत होता है। इसलिए मित्रों, ज्योतिष के अंदर काले कुत्ते के ऊपर बहुत सारे उपाय हैं। यदि हम इन नियमों का पालन करें और यदि हम ऐसा करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। मित्रों, इसीलिए हम काले कुत्ते को हमेशा रोटी या चपाती आदि डालते हैं। मित्रों, ऐसी जानकारी आप इस कमल किशोर बोजक चैनल से ले रहे हो, आप ज्योतिष और वास्तु की जानकारियाँ इस कमल किशोर बोजक से ले रहे हो, तो मैं आप सभी का बहुत बहुत आभारी हूँ, बहुत बहुत आपका धन्यवाद करता हूँ। कृपया आपको यदि ऐसी सटीक जानकारियाँ और चाहिए तो कृपया इस चैनल को आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन एक घंटी का निशान आता है उस पर भी क्लिक करें। धन्यवाद मित्रों। आगे एक और ज्योतिष और वास्तु की जानकारी लेकर मैं आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। धन्यवाद।